अगर इन्हें बैठना ना बीच में बैठना, पत्थर है बीच में, इधर ही बात लगाना, इधर उठना ना वहाँ पे जाना। अच्छा, इसके नीचे कह रहे हो? जहाँ से पानी आ रहा है ना, वहाँ पे पत्थर लगा हुआ है। वहाँ बैठ सकता है? फ्लो फेंक देगा उसको, फ्लो। ताला फेंक देगा नहीं, टाइट पकड़ के रखना ना वो तो। पकड़ को आप चार